हेलो फ्रेंड, टेक्निकल सवेरा में आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है अपने पास में सिलिकॉन का बोर्ड जो 5200 ट्रांजिस्टर में 1943 ट्रांजिस्टर में यानी 100+100 का ये बोर्ड है। और इसके अंदर दोस्तों जो है ना वायरिंग करना है अपने को इस बोर्ड की। तो इस बोर्ड में अपने जो 4 ट्रांजिस्टर लगे हुए, तो एक सर्किट जो होता है ये वाला इतना एक सर्किट जो होता है ये 100+100 है। समझ 101 और 101 200 होता है, यानी 10 इंच स्पीकर इसको चलाने के वास्ते दोस्तों आराम से चल सकता है। इसको पावर सप्लाई 24/0/24 का पावर सप्लाई चल लगता है। और इसका सप्लाई कनेक्शन कैसा है देखो दोस्तों, वायरिंग करेंगे अपन इसके अंदर दो एक मस्त लाइटिंग एलईडी लगी हुई है। और एलईडी लगने के बाद में ज़बरदस्त है। 4 ट्रांजिस्टर है इसमें, 2 ट्रांजिस्टर है अपने 5200 के, 2 ट्रांजिस्टर है 1943 से। और इसके अंदर कैपेसिटर लगे हुए, कैट्रॉन के लगे हुए और कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए अपने फिलिप्स के लगे हुए। तो इसके अंदर जो दोस्तों जो इसका 2 सर्किट का बोर्ड है ये, तो एक सर्किट का अपना यहाँ आ गया ये स्पीकर दोस्तों, और दूसरा वाला आ गया ये स्पीकर। और अपना ये वॉल्यूम ऑडियो का, यानी इसमें 2 चैनल जो है ऑडियो के, और एक ग्राउंड अर्थिंग का है बटन का। तो और ये आ गया अपना पावर सप्लाई के बारे में 24/0/24 की पावर सप्लाई जो अपन बोर्ड बिठाएंगे। और बिठाने के वास्ते में ये देखो दोस्तों, ये आ गया इसका ग्राउंड, और ये आ गया माइनस, और ये आ गया प्लस, यानी इसको 3 सप्लाई से चलता है, यानी 24/0/24 से चलता है। तो दोस्तों ये इसका कनेक्शन करेंगे अपन, ये जो बोर्ड बिठाना है जिसके अंदर। तो ये बोर्ड अपने को ये बोर्ड दोस्तों ये देखो इसके अंदर 24/0/24 का पावर सप्लाई लगा हुआ है और ये बोर्ड लगा हुआ है। तो ये बोर्ड के अंदर जल चुका है दोस्तों। तो पहले ये बोर्ड अपन यहाँ से निकाल लेंगे, इसे खोल लेंगे, और इसके जगह ये अपना ये नया वाला बोर्ड जो है फिट करेंगे, वायरिंग भी करके बताएंगे दोस्तों। ये इसका बोर्ड अपने चारों नटा खुली है, के देखो ये खुल चुका है। और खुलने के बाद में इससे जो है अपने को बाहर निकाल लेना है। बाहर निकाल के दोस्तों इसका पावर सप्लाई बोर्ड भी खुल हुआ है। ये देखो यहाँ पर 24+ लिखा हुआ है और 24- और ये ग्राउंड। तो सबसे पहले अपन ये बोर्ड को बाहर निकाल लेंगे। चलो दोस्तों पावर बोर्ड निकाल चुके हैं अपने, जो ये आप निकाल सकते हो। यहाँ पर काला गिर चुका है, ये देखो यहाँ पर, और ये ट्रांजिस्टर भी चल चुके हैं। और ये आ गया अपना नया वाला बोर्ड। तो चलो दोस्तों सबसे पहले इसका कनेक्शन जोड़ेंगे। तो ये आ गया इसका, देखो दोस्तों यहाँ पर बता रहा है 24+, ये माइनस, ये माइनस आ गया, और ये बीच में का ग्राउंड आ गया। तो सबसे पहले अपन जोड़ेंगे दोस्तों उसका प्लस आ गया ये वाला।
यहाँ पर आ गया। ये वैल्यूम के लिए दोस्तों इसमें बीच में डाल दो टेन के का बटन है दोस्तों। ये देखो ये ग्राउंड आ गया, ये दोनों आईडी आ गई। इस टाइप है दोस्तों। दोस्तों बोर्ड की पूरी वायरिंग हो गई। आप सप्लाई लगा कर देखेंगे कि अपना बोर्ड समझ काम में आ गया। चलो अपन 2 एम्पेयर का पावर सप्लाई ट्रांजिस्टर ले लिए जो अपने 12 वोल्ट अपडेटर से चलता है। ये देखो दोस्तों सप्लाई आ गई, बोर्ड में भी लाइट आ चुके। ये देखो Power on. Bluetooth mode. FM mode. Line in mode. Speaker mode. चलो दोस्तों ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया और कनेक्ट होने के बाद में अब इसका कॉपीराइट सॉन्ग की वजह से मैं गाना नहीं बजा रहा, इसमें अच्छे से फिट कर लेंगे। देखो दोस्तों